हेलो साथियों, एग्जाम न्यूज़ एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। साथियों, सशस्त्र सीमा बल ने हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल जो 2000 में वैकेंसी आई थी, 2018 में, उसका रिजल्ट है जारी कर दिया गया है आज 21 मई को। तो इसके रिजल्ट आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, डायरेक्ट आप वहाँ से रिजल्ट अपना डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको हमारी वेबसाइट है hindjobalert.com, इसके ऊपर विजिट करना है। विजिट करेंगे तो आपके सामने रिजल्ट के सेक्शन में जाएंगे तो आपको वहाँ से मिल जाएगा ऊपर टॉप के अंदर। तो ये पेज आपके सामने ओपन होगा, ठीक है साथियों। इसे आप स्क्रॉल कर सकते हैं। इसमें 74 पोस्ट थी, ठीक है दोस्तों। बाकी इसमें जैसे जनरल के लिए 34 पोस्ट, ओबीसी के लिए 18, एससी के लिए 10, एसटी के लिए 5 पोस्ट, टोटल 74 पोस्ट थी। एज लिमिट 18 से 25 साल थी इसके अंदर, ठीक है साथियों। रिजल्ट आप डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगी। आप वहाँ से अपना रिजल्ट है वो चेक कर सकते हैं कि आपका नाम लिस्ट में आया है या नहीं आया है। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर तुरंत अपडेट है वो डायरेक्ट शेयर की जाती है साथियों। तो आप हमारे टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप से अवश्य जुड़े। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप यहाँ से देख सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट को आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। राजस्थान के 33 ज़िलों की अभी आर्मी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। उनके लिए आर्मी के जो फॉर्म है वो भरने स्टार्ट हो गए। 14 मई से लेकर 27 जून तक भरे जाए राजस्थान की 33 जिलों के लिए, सभी के लिए। पंजाब पुलिस जेल वार्डर का फॉर्म आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। नेपा के लिए कलर की वैकेंसी आई है। बैंक नोट प्रेस के फॉर्म आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। साथ ही आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद साथियों।